शुएब सदीक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कूल एंड कूल के सीईओ हैं और आज के फेस्टिवल और टेक्निकल पॉइंट के साथ इनके साथ हमारी बात होगी और आज के प्रोग्राम के मुतालिक भी जानते हैं कि इनको प्रोग्राम आज का कैसा लगा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी, कैसे हैं शहबाज भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्रोग्राम माशाल्लाह बड़ा अच्छा गया आज और बड़ा कामयाब गया। ठीक है ना जी। 400 यानी कि 400 लोगों का हमारा रेंज था, लेकिन माशाल्लाह 600 यानी कि 600 बंदे, जो 600 टेक्नीशियन हैं कंपनियों के भी और मार्केटों के भी, वो 600 टेक्नीशियन अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोग्राम में आए हैं और हमारा प्रोग्राम माशाल्लाह सुपर डुपर कामयाब गया है। कूल एंड कूल कंपनी, मुझे आपका नाम बड़ा पसंद है। ये किसने रखा और किसको कैसे सोचा आपने कि कूल एंड कूल? कूल एंड कूल कंपनी हमने दो भाइयों ने अल्हम्दुलिल्लाह 2010 में स्टार्ट की थी। ये एक दुबई की कंपनी है। उस कंपनी के नाम को देख के मैंने कूल एंड कूल का नाम रखा था और अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक छोटे से काम से स्टार्ट किया था। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तकरीबन 3 से 4 ब्रांचें हैं लाहौर में कूल एंड कूल की, और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी शागिर्द हैं। हमारा बेसिक इन्वर्टर एसी का काम है, इन्वर्टर एसी किट रिपेयरिंग का काम है और सेल परचेज़ का, इन्वर्टर डीसी इन्वर्टर पार्ट्स की सेल परचेज़ का काम है लाहौर में। और अल्हम्दुलिल्लाह हम एक टेक्निकल कॉलेज भी चला रहे हैं जिसमें लड़कों को किट रिपेयरिंग की तरबियत देते हैं। ठीक है। और दूसरे नंबर पे हम अल्हम्दुलिल्लाह लड़कों को एसी टेक्नीशियनों, जो एसी फिटिंग का काम है, रिपेयरिंग का काम है, वो भी सिखा रहे हैं। वो चाहे लाहौर से बाहर के हों, उनको खाना वगैरह, रहाइश वगैरह भी दे रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम जो चल रहा है। अच्छा, असल में एक अलमिया रहा है कि पाकिस्तान के अंदर प्लेटफॉर्म जो है ना वो ऐसे बहुत ज़्यादा कम है, ना होने के बराबर है। लेकिन बहुत बड़ी बात है कि ये आपका जो एसोसिएशन है, इसने ये जो है उस चीज़ को लेके चले हैं कि जितने यंगस्टर हैं उनको तरबियत दी जाए, ये इस तरह के इवेंट हो। और क्या कहेंगे इस हवाले से? देखें जी, बड़े लोगों की ये काविशें हैं कि चंद लोगों से होने वाली ये मीटिंग आज 100 लोगों तक, हज़ारों लोगों तक अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच गई है। एक गली मोहल्ले में होने वाली मीटिंग आज मार्किंग में आ गई है। इंशाल्लाह ये आगे बढ़ेगी। मैं टेक्नीशियन हजरात से दरख्वास्त करूंगा कि जो टेक्नीशियन हजरात हैं वो अपने काम को रिलायबल करें, बड़े लेवल पे आएँ। और कस्टमर से रिक्वेस्ट है कि वो अच्छे टेक्नीशियन से काम अच्छा करवाएं। आपकी 2 लाख 3 लाख की चीज़ का 1000-2000 वाला टेक्नीशियन जो है ना, वो आपकी चीज़ का बेड़ा गर्क ही करेगा, आपको कामयाब नहीं होने देगा आपकी चीज़ को। लिहाजा टेक्नीशियनों से भी रिक्वेस्ट है और कस्टमरों से भी रिक्वेस्ट है कि अच्छे बंदे से अच्छा काम कराएं और रिलायबल काम करें। क्या पैगाम क्या देंगे आज के इवेंट के हवाले से? इवेंट के हवाले से पैगाम यही है कि इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर इससे अच्छा इवेंट होगा, बड़ा इवेंट होगा। और आने वाले वक्तों में इंशाल्लाह हमारी ये जो वेलफेयर एसोसिएशन है, आल पाकिस्तान वेलफेयर एसोसिएशन, जो इम्तियाज़ साहब के चेयरमैन के अंडर चल रही थी, उनकी सरपरस्ती में चल रही थी, इंशाल्लाह ये आने वाले वक्तों में और कामयाब होगी और आने वाले वक्तों में इंशाल्लाह और दोस्त हमारी एसोसिएशन का हिस्सा बनेंगे। जी बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। थैंक यू।